अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम आपको एक निहायत आसान रेट पर ऐसी वॉशिंग मशीन को डीसी वॉशिंग मशीन में तब्दील करने का तरीका सिखा देते हैं। अगर आपके घर में कोई ख़राब वॉशिंग मशीन हो तो उसको आप डीसी वॉशिंग मशीन में तब्दील कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, हम अब आपको दिखा देते हैं कि ऐसी वॉशिंग मशीन को डीसी वॉशिंग मशीन में कैसे तब्दील करते हैं। हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस सिखा देते हैं। दोस्तों, ये मोटर गाड़ियों की पावर मशीन या स्लैब मशीन है। दोस्तों, ये 12 वोल्ट डीसी मोटर है जो मोटर गाड़ियों के इंजन के साथ लगा हुआ होता है। ये मशीन आपको मोटर गाड़ियों की वर्कशॉप से मिल सकता है। तकरीबन इसकी कीमत 500 से लेकर 600-700 तक का होगा। दोस्तों, अक्सर इस मोटर की एक्सल बहुत छोटा होता है। हमने ऐसा कर लिया कि हमने ऐसी वॉशिंग मशीन के मोटर के रोटर से उसके एक्सल काट लिया और फिर उसको इस मोटर के रोटर से वेल्डिंग के ज़रिए जोड़ दिया। चलिए दोस्तों, अब हम ऐसे चेक कर लेते हैं कि ये मशीन काम करता है कि नहीं काम करता। ये डीसी मशीन है, तकरीबन 12 वोल्ट से काम करता है और 150 वाट से लेकर 300 वाट तक सोलर पैनल हम इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये डीसी लीड है। ये जो ब्लू वाला है ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये जो ब्लैक वाला है ये नेगेटिव टर्मिनल है। हमने इसको डीसी मशीन के साथ जोड़ दिया। आप देख सकते हैं कि ये काम करता है। ये इसलिए आहिस्ता चलता है कि ये हमारे बैटरी में चार्ज बहुत कम है, इसलिए ये आहिस्ता आहिस्ता चलता है। Musora di sini. I love you. क्या खबर है? خذ ده خذ يا ريت شو كان وين
بودی بتاو شمسه اینجوریه خدا آسمان رو یا خدا نکنید بیٹھے نا دیواره